नमस्कार, मैं सुनील कुमार। आप देख रहे हैं फास्ट इंडिया न्यूज वन। आइए नजर डालते हैं आज की कुछ खास खबरों पर। झांसी जीआरपी ने 4 संदिग्ध लोगों को रेलवे स्टेशन से गिरफ्तार किया है। तलाशी के दौरान उनके पास से 72 लाख से अधिक का कैश बरामद हुआ है। चोरों ने चारों को थाने में ले जाया गया, जहां पूछताछ करते हुए इनकम टैक्स को सूचित कर दिया गया है। पकड़ा गया कैश झांसी से दिल्ली ले जाया जा रहा है। झांसी रेलवे स्टेशन पर यात्रियों की सुरक्षा के लिए जीआरपी थाना प्रभारी अपनी टीम के साथ चेकिंग करते हुए गश्त कर रहे थे। इसी दौरान उन्हें सूचना मिली कि प्लेटफॉर्म क्रमांक 4-5 पर 4 लोग भारी कैश लेकर जा रहे हैं। सूचना की गंभीरता से लेते हुए टीम बताए गए स्थान पर पहुंची, जहां टीम ने चारों युवकों को गिरफ्तार कर लिया। तलाशी के दौरान उनके पास से ये चारों एक बैग मिला, जिसमें 72,46,400 बरामद हुए हैं। उक्त रकम को चारों झांसी के एक चर्चित सर्राफा व्यवसायी के कहने पर ज्वेलरी खरीदने के लिए दिल्ली लेकर जा रहे थे। आशंका जताई जा रही कि ये इस प्रकार टैक्स चोरी करने का यह रकम ले जाई जा रही थी। वहीं सूत्रों की माने तो यह रकम का हवाला भी हो सकती है। फिलहाल जीआरपी ने इनकम टैक्स को सूचित करते हुए छानबीन शुरू कर दी है। और रुकते हैं छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद फिर हाजिर होंगे कुछ खास खबरों के साथ। तब तक बने रहिए आप हमारे चैनल फास्ट इंडिया न्यूज वन के साथ।